गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाउ आर यू। कल हमने रीडिंग की थी साउंड ऑफ ई की पेज नंबर 3। तो आज फिर से हम रीडिंग करेंगे साउंड ऑफ ई की पेज नंबर 4। तो पढ़े हम फर्स्ट नंबर पे क्या लिखा है। WET वेट, LET लेट, SET सेट, GET गेट, MET met, read aloud, FED fed, LED led, WED wed, DEN den, BEG beg, BET bet। ऊपर देखो बेटा क्या लिखा है, राइट द मिसिंग लेटर। हम कर रहे हैं साउंड ऑफ ई, तो इन सभी में मिसिंग है ई, और इन सब में हम ई डालकर पढ़ते हैं। क्या बन रहा है, RED रेड, BED बेड, PEN पेन, HEN hen, WET वेट, NET नेट, LEG लेग, EGG एग, PET पेट, TEN टेन। हमने रीडिंग की है साउंड ऑफ ई की, तो आप सभी स्टूडेंट्स ने साउंड ऑफ ई याद करना है। ओके बेटा।